बिछड़कर पारा पारा हो जाता है। ऐ मेरे रब, तुझसे दूर होकर हम भी पारा पारा हो गए हैं। ऐ मेरे मालिक, न कोई रास्ता नजर आता है, न कोई राहबर नजर आता है। तेरे घर में जमा होकर तुझे तेरी रहमतों का वास्ता देकर तेरे आगे हाथ फैलाते हैं, झोली फैलाते हैं। तू हमारा बन जा। हमारे दिल इस काबिल नहीं है कि ये तेरी मोहब्बत का अर्श बने, पर या अल्लाह तू तो इस काबिल है, तेरी रहमत तो इस काबिल है कि इन गंदे दिलों को तू